सोचो एक ऐसा बर्ड जो उड़ नहीं सकता लेकिन एक किक में इंसान को मार सकता है। मैं बात कर रहा हूँ कैसोरी, वर्ल्ड मोस्ट डेंजरस। ये ऑस्ट्रेलिया और न्यू गिनी के डेंस रेन फॉरेस्ट में मिलता है। देखने में कलरफुल बट नेचर का रियल वॉरियर है। इसके पैरों में एक डैगर जैसे क्लॉ होती है 5 इंच तक लंबी। अगर ये गुस्सा हो जाए तो एक पावरफुल किक से स्किन तक फाड़ सकता है। साइंटिस्ट कहते हैं इट कैन इवन किल अ ह्यूमन इन सेकेंड। और इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि कैसोरी बहुत से बर्ड है नॉर्मली ह्यूमन से दूर रहते हैं, लेकिन अगर कोई उसको क्लोज आने की कोशिश करे तो वो समझता है हमारे एरिया में आ गया। ये सिर्फ खतरनाक ही नहीं, एक स्ट्रॉन्ग स्विमर भी है और फॉरेस्ट को बैलेंस मेंटेन करता है सीड्स को फैलाकर। सो नेक्स्ट टाइम जब तुम जंगल ट्रिप सोचो, याद रखना सबसे डेंजरस चीज शिकारी नहीं बर्ड भी हो सकती है।